तो ये देखिए दोस्तों, ये रिंग था जो पहले था इसमें। अब जो रिंग हम ये लगा रहे हैं, ये हम थोड़ा ओवर साइज का लगा रहे हैं ताकि जो है इसकी पिन जो है अब टकराए नहीं। मैं आपको फ़र्क भी दिखा देता हूँ। ये देखें, ये रबड़ जो है बिल्कुल ये बैठेगा भी नहीं और अच्छी रबड़ है। और ये देखें आप, ये रबड़ जो है ये देखें बिल्कुल इसके अंदर जान ही नहीं है। तो यही वजह थी कि बाइक जो है इसकी आवाज़ पिन पैदा कर रही थी। अब जो है हमने आराम से इसको बिठाना है, ज़्यादा टाइट भी नहीं होनी चाहिए। देखें बिल्कुल ज़बरदस्त तरीके से बैठ चुकी। और अब मैं आपको वाज़ह फ़र्क भी नज़र आपको आ जाएगा। पहले जब हम मैग्नेट को मूव कर रहे तो आप देख सकते थे पिन हिल रही थी, और अब देखें बिल्कुल भी पिन नहीं हिल रही। तो यही फ़र्क था। अब जो है हम इसको फिट करते हैं और माशाल्लाह आपको फाइनल रिजल्ट भी दिखाते हैं। तो फाइनली दोस्तों, अब जो है आप माशाल्लाह बाइक का साउंड चेक करें। देख सकते हैं माशाल्लाह ज़बरदस्त साउंड हो चुका है। दोस्तों उम्मीद है ये छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि वो भी इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियो से फ़ायदा उठाएं।